अस्सलाम वालेकुम भाई। ये देखो, ये Redmi 14C का डायग्राम है, बोर्ड है। ठीक है। अक्सर इसमें जब LCD चेंज कर देते हैं तो साउंड का प्रॉब्लम आता है। अगर फिर भी हल ना हो, LCD चेंज करने के बाद, दूसरी लगाने के बाद भी साउंड का प्रॉब्लम नहीं समझ में आ रहा, तो ये इसका डायग्राम है। ये देखो, इसमें चेक करो, ये सब की रीडिंग है, बता रहा है सब चीज़। Redmi 14C। जब भी इसकी LCD चेंज करते हैं तो साउंड का प्रॉब्लम आता है। ये इसके अंदर, ये देखें, इसकी बोर्ड की दोनों साइड हैं, पीछे की तरफ से भी है वीडियो, ये देखें इसमें डायग्राम, और फ्रंट की साइड से भी है, दोनों है।